हेलो एवरीवन। आज हम पढ़ेंगे साउंड ऑफ वॉवेल आई। इसके पहले हम ए और ई के साउंड के बारे में पढ़ चुके हैं। आज हम आई की साउंड पढ़ेंगे। आई की साउंड होती है ई। और आइए देखते हैं हम आई को और लेटर्स के साथ मिलाने पर कैसी साउंड आती है। तो आई की साउंड है ई और बी की साउंड ब। तो इन दोनों को जब मिलाएंगे तो बनेगा इब। आई की साउंड ई और एन की साउंड न। इन दोनों को मिलाएंगे आई और इन को तो बनेगा इन। आई की साउंड ई और पी की साउंड प। आई और पी को मिलाएंगे तो बनेगा इप। आई की साउंड ई और टी की साउंड ट। आई और टी को मिलाएंगे तो बनेगा इट। आई की साउंड ई और डी की साउंड ड। आई और डी को मिलाएंगे तो बनेगा इड। आई की साउंड ई और जी की साउंड ग। आई और जी को मिलाएंगे तो बनेगा इग। तो देखिए 2 लेटर के वर्ड्स बन गए आई के साथ इन कॉन्सोनेंट्स को मिलाने पर। तो सबसे पहले आई बी इब। इब के साथ हम बाकी कॉन्सोनेंट्स को मिलाते हैं और फिर देखते हैं कि कैसी साउंड आती है। यह बी की साउंड होती है ब इब बिब। एन की साउंड न इब निब। आर की साउंड र इब रिब। जी की साउंड ग इब गिब। एल की साउंड ल इब लिब। जे की साउंड ज इब जिब। अब यहाँ पे ये दूसरा जो 2 लेटर वर्ड्स है इसकी साउंड है इन। अब इन के साथ हम कॉन्सोनेंट्स को मिला के देखते हैं और पढ़ते हैं। ब इन बिन। ड इन डिन। फ इन फिन। प इन पिन। स इन सिन। व इन विन। ट इन टिन। ये वर्ड बना है आई के साथ पी मिलाने पर इप। अब हम इन के साथ बाकी कॉन्सोनेंट्स को मिला के और पढ़ेंगे। स इप सिप। ह इप हिप। ड इप डिप। ज इप जिप। ल इप लिप। र इप रिप। आई टी इट। स इट सिट। प इट पिट। ह इट हिट। फ इट फिट। ब इट बिट। न इट निट। क इट किट। आई डी इड। अब इड के साथ हम कॉन्सोनेंट लेटर को मिला के पढ़ेंगे। ब इड बिड। ड इड डिड। क इड किड। स इड सिड। ट इड टिड। र इड रिड। ह इड हिड। ल इड लिड। आई जी इग। इग के साथ अब हम कॉन्सोनेंट लेटर्स को मिला के पढ़ेंगे। फ इग फिग। प इग पिग। र इग रिग। ड इग डिग। व इग विग। ज इग जिग। ग इग गिग।